अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपके साथ एक मिनी ब्लॉग शेयर कर रही हूँ। आज मैं कोई भी रेसिपी नहीं, एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ आपके साथ फॉर ऑल मदर्स आउट देयर। विंटर सीज़न के साथ सर्दी, खांसी, ज़ुकाम और का सीज़न भी आने वाला है और ये वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि मैं शेयर कर रही हूँ एक घरेलू टोटका दैट मीन्स अ लाइफ सेव्स फ्रॉम माई फैमिली एंड लिटिल वंस. So this is a traditional remedy that's been used in my house every winter. It's gentle and effective for cold relief. And this is a great alternative for the stores, cold balms and